Hussein, say hi. हेलो एवरीवन, शुरू करते हैं हम आज का व्लॉग। ये देखें, आज का व्लॉग शुरू होगा हसन, हुसैन और रोहान से। देखें कि क्या कर रहे हैं आज। हुसैन बेटा क्या कर रहे हैं? एंडी लगा के बताएं। ये बस है। बस और ये भी बस, ये ट्रक भी बस। और ये क्या क्या है? और ये गंदा बच्चा है, इसने शूज भी नहीं पहनी, सीपी भी नहीं पहनी। हुसैन क्या कर रहे हैं? मैं अपनी गाड़ी देता। हसन आप क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं हुसैन? क्या कर रहे हैं आप? आज किधर जा रहे हैं आप? हुसैन किधर जा रहे हैं? हसन क्या कर रहे? अजलान से हाय। अच्छा बेटा, हुसैन इधर देखें।
आजलान इधर देखे। अच्छी ना आती तो मशीन को फोन कर देते, अच्छी ना आती तो आजलान जीरो। आपकी गाड़ी समझो करती ऐसे हाल करते। ओ ओ रोहान हुसैन क्या कर रहे हैं? रोहान क्या कर रहे हैं आप? क्या कर रहे हैं? बताए ना क्या कर रहे हैं? हुसैन इधर देखे। हुसैन यहाँ जुड़ाते हैं, यहाँ जुड़ाओ उसके साथ जुड़ाओ। हम इसके साथ जुड़ाते हैं। दर्शन ये पुट्ठी है। मेरा ताला गिर गया। ये मेरी है। चलो जाने के साथ पार्किंग करते हैं। पुलिस गाड़ी आ गई है। फौजी हेलो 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 क्या बात है बताए नहीं नहीं मैं करूंगा मैं छुपूंगा मैं नहीं आना पुलिस हेलो हर के पुलिस अरे हाँ बोलिए हेलो थोड़ा आगे पुलिस गाली आ गई गाली चार्ज करके कल गोली नहीं है एक बंदा की गाड़ी पुलिस आ दो मोड़ दो दो पुलिस है वो मारो दो दो hands up hands up hands up go hands up ग्रीन क्या करते हैं गोली से hands up hands up hands up मारियो मेरी वाली नहीं अभी नहीं hands up hands up hands up ओए अभी नहीं ना सोन चलो डॉक्टर के पास ले जाओ। अरे क्या कर रहे हो हुसैन? इंजेक्शन लगाया है? वो जो दूर है ना वो जो दूर है